मिट्टू, कैसे लग रहा है बाबू को बैठे हुए डंगाल पर? मिट्टू, देखो इसने उधर घुमा लिया मुंह। बाबू इधर देखो, इधर देखो, मम्मी बुला रही है बाबू को। अच्छा, क्या कर रहा है? ये तो बैठा है। आहा, क्या खाएगा बाबू मेरा? पत्ते खाएगा, पत्ते पत्ते खा लो। आहा, तोड़ लाया पत्तों को।